सामान हो ले जाके तो काट गए क्या पड़े ना दी दार रोल गयो सा क्या पड़े ना दी साडी बना थी नु झोका बनाए लड़ा बना थी के चाचा लड़ गया सारे माल खटड़े रंग लाती है मेरा पुरान पाके ख्याल कर बच्चा तो लाती नहीं तो पूर्ण मार रंग लाता दे रहा मेरी बना सही मेरा खार पानी भर गया बना थी बढ़िया मैं हां सर्च करो रोल घेर के घर वापस क्यों तो फिर दो पानी बच से देखते पानी दुगार में है बोल तो पीनो मैं तो मैं अंदर से पानी दो ना कच्चे दाल तो रोटी छोटी आनी है वाला जाती हो जाए रोटी सब ये तीन बाल उंदा पे अरे भाई तो नहीं पकोड़ी क्या करो